भैया आप कहाँ से आए हुए हैं? भैया द्वारका से आए हुए हैं। तो भैया ये जो आपने 5600G प्रोसेसर लिया, B550 वाईफाई लिया, आपने किस पर्पज के यूज के लिए लिया आपने? डेली यूज करें। तो भैया ने जो B5600G और B550 मदरबोर्ड लिया डेली यूज के लिए लिया, जिसमें कि हमने यूज किया हुआ आपको सिस्टम के अंदर 5600G प्रोसेसर यूज किया हुआ है। उसके बाद जो हमने इसमें आपका मदरबोर्ड यूज किया है, आपको MSI का B550 वाईफाई यूज किया हुआ है। इसमें 256GB NVMe यूज किया हुआ है और टी फोर्स की 8GB की 2 रैम यूज किया हुआ है। और इसमें हमने SFP 450 वाट यूज किया हुआ है। उसके बाद इसमें हमने कैमरा का 3 फैन यूज किया हुआ है और प्लस एक मॉनिटर है। मॉनिटर कौन सा है? 15 इंच का मोटर जो इंच कटोला भैया का पड़ा है 32,000 रुपए का। तो पक्का कंप्यूटर जिनके साथ पड़ा है ये 32,000 रुपए का पड़ा है PC। थैंक यू। स्क्रीन पर नंबर आप वहां से कॉन्टेक्ट